everyone and welcome back to the Phonics series in Seek English with Sarah. Well guys, आज हम सीखने जा रहे हैं लेटर R से लेकर लेटर Z तक के तमाम phonic sounds. इसके साथ साथ हम सीखेंगे इन लेटर से स्टार्ट होने वाले vocabulary words और फिर इन vocabulary words का usage in sentences वो भी हम सीखेंगे. So let's get started. Alright guys, so जो सबसे पहला आज का हमारा लेटर है वो है लेटर R. Let's see लेटर R कैसे बोलता है, उसकी साउंड क्या है. लेटर R की साउंड है र. अब देखते हैं लेटर R से स्टार्ट होने वाले कौन कौन से vocabulary words बोले जा सकते हैं. रॉब. रॉब का मतलब चोरी होना. रॉब. रॉकेट. रॉकेट. रैक. रैक. अब देखते हैं इन vocabulary words को हम sentences में कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं. Someone tried to rob my house. NASA launched a rocket to the planet Mars. I placed the box on the rack. Next letter है letter S. अब देखते हैं letter S की sound क्या है, वो कैसे बोलता है. लेटर S की साउंड है. अब देखते हैं कि लेटर S से स्टार्ट होने वाले vocabulary words कौन कौन से हो सकते हैं. सोप. सोप. सैक. सैक. सॉकेट. सॉकेट. अब देखते हैं कि ये vocabulary words sentences में हम कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं. I wash my hands with soap before meals. The robber pulled his sack out to rob jewelry. I put the charger into the socket to charge my phone. नेक्स्ट लेटर साउंड हमारे पास है T की. लेटर T कैसे बोलता है, आइए देखते हैं. लेटर T की साउंड है ट. अब देखते हैं कि लेटर T से स्टार्ट होने वाले vocabulary words कौन कौन से हैं. टैप. टैप. ट्रक. ट्रक. टाइगर. टाइगर. अब देखते हैं कि ये vocabulary words जो हैं ये sentences में कैसे यूज हो सकते हैं. Open the tap and fill your bucket. The truck is used for carrying goods. Tiger is the national animal of India. नेक्स्ट लेटर हमारे पास है लेटर U. लेटर U की दो साउंड्स हैं. अगर आपको पता हो शॉर्ट वाउल्स एंड लॉन्ग वाउल्स के बारे में, तो देखते हैं अब लेटर U की दोनों साउंड्स जो हैं वो कैसे बोली जाती हैं या कैसे निकाली जाती हैं. लेटर U की दो साउंड्स हैं. अगर लॉन्ग वाउल्स का इस्तेमाल किया जाए तो लेटर U की साउंड होगी U यानी यूनिफॉर्म. और अगर शॉर्ट वाउल से लेटर U की साउंड निकाली जाए तो वो होगी अ, अम्ब्रेला. सब देखते हैं कि अ और U से कौन कौन से vocabulary words जो हैं वो स्टार्ट होते हैं. यूटेंसिल्स यानी बर्तन. सो जब भी आप यूटेंसिल्स का वर्ड इस्तेमाल करेंगे सो लेटर U की जो साउंड होगी वो लॉन्ग वाउल की साउंड इस्तेमाल की जाएगी यानी U
utensils. Umbrella, umbrella, umbrella यानी लेटर यू की शॉर्ट वाउल की साउंड जो है वो इस्तेमाल की गई है अ अम्ब्रेला। सो फोटो में आपके पास एक होल्डर मौजूद है जिसमें अम्ब्रेलास हैं, ठीक है। और जिस होल्डर में हमने अम्ब्रेलास को रखा हुआ है उसको कहते हैं अम्ब्रेला होल्डर। सो आप यहाँ पर लेटर यू की शॉर्ट वाउल की साउंड इस्तेमाल करेंगे, दैट इज अ अम्ब्रेला या अ अम्ब्रेला होल्डर। Next is umbrella table. अब देखते हैं कि ये vocabulary words जो हैं कैसे इस्तेमाल किए जा सकते हैं। Mom is rearranging utensils in the kitchen. You can put umbrella in the umbrella holder. Alright, हमारे पास जो next letter है वो है letter V. अब देखते हैं letter V की sound क्या है, letter V जो है वो कैसे बोलता है। व व लेटर वी की साउंड है व। अब देखते हैं कि इससे कौन कौन से वोकैबुलरी वर्ड्स जो हैं वो स्टार्ट होते हैं। valve, valve, volcano, volcano, vacation, vacation। अब सेंटेंसेस देखते हैं। The main valve is turned off. It is an active volcano. We're taking a vacation in June. नेक्स्ट लेटर हमारे पास है लेटर W. लेटर W की साउंड क्या है, आइए सीखते हैं। लेटर W की साउंड है वो या वो। अब देखते हैं कि लेटर W से कौन कौन से वोकैबुलरी वर्ड्स जो हैं वो स्टार्ट होते हैं। व्हील बैरो, जो रेडी होती है जिसमें हम गार्डनिंग के बाद सामान लेकर जाते हैं या अपना कचरा लेकर जाते हैं, उसको हम कहते हैं व्हील बैरो। walrus, walrus, walrus। well, well। अब देखते हैं कि इन वोकैबुलरी वर्ड्स को हम सेंटेंसेस में कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। The gardener used a wheelbarrow to move dirt. Walrus live up to 40 years in the wild. Well water is an underground water. नेक्स्ट हमारे पास लेटर है लेटर X. लेटर X की साउंड क्या है, लेट्स सी। लेटर X की साउंड है क्स। अब देखते हैं लेटर X से वोकैबुलरी वर्ड्स कौन से बनते हैं। नंबर 1 Xbox। नेक्स्ट एक्स्ट्रा फिश। अब देखते हैं कि ये वोकैबुलरी वर्ड्स जो हैं सेंटेंसेस में कैसे यूज होंगे। My brother loves playing games on his Xbox. The extra fish has transparent skin which helps us see its skeleton inside. Next letter है letter Y. अब देखते हैं letter Y कैसे बोलता है। य, लेटर Y की साउंड है य। अब देखते हैं कि लेटर Y से कौन कौन से वर्ड्स जो हैं या ऑब्जेक्ट्स जो हैं वो स्टार्ट होते हैं। यक, यक। यौन, यौन।
योक, योक। अब देखते हैं लेटर वाई से स्टार्ट होने वाली वोकैबुलरी को सेंटेंसेस में कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है। Yaks are well adapted to living in cold. Stop yawning and stretching. I like my fried egg with a runny yolk. जी दोस्तों, तो फोनिक सीरीज का जो लास्ट लेटर है वो है लेटर Z। अब देखते हैं लेटर Z कैसे साउंड करता है। Z, Z। अब देखते हैं लेटर Z से कौन कौन से वोकैबुलरी वर्ड्स जो हैं वो स्टार्ट होते हैं। ज़ेब्रा, ज़ेब्रा। ज़ीरो, ज़ीरो, the number 0. Zorilla, zorilla. All right. अब जो जोरीला है उसके बारे में थोड़ी सी मैं आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ। एक जोरीला जो है कार्टून कैरेक्टर के तौर पर भी इस्तेमाल किया गया है, राइट। सो इसको जो है इस्तेमाल किया गया है एक मूवी के अंदर भी, जी द जोरीला इन द आइस एज एडवेंचर्स ऑफ द बक, इफ आई एम नॉट रॉन्ग। सो वहाँ पर भी जोरीला जो है वो इस्तेमाल किया गया है एज कार्टून कैरेक्टर। अब देखते हैं कि लेटर Z से स्टार्ट होने वाली वोकैबुलरी को सेंटेंसेस में कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है। Zebras eat plants and grass. Water freezes at 0 degrees centigrade. Zorillas eat snakes, lizards, birds and insects. ऑलराइट गाइस, मुझे उम्मीद है कि आज की वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी, बहुत बेनिफिशियल साबित होगी आपके लिए। और यहाँ पर एंड होती है हमारी फोनिक्स सीरीज इन सीखे इंग्लिश विद सारा। अगर इस सारी फोनिक्स सीरीज से आपने कुछ सीखा हो, आपको कुछ फ़ायदा हासिल हुआ हो, तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और फोनिक्स सीरीज़ को और मेरे चैनल को अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़रूर शेयर भी कीजिएगा। So, मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then, take a very good care of yourself. Goodbye.